पुराने नजले कफ कोल्ड सर्दी जुकाम के लिए सबसे बड़ी होम रेमेडी रामबाण है। 100 ग्राम बादाम ले लो, ये बादाम है 100 ग्राम बादाम, और इसमें मिला देते हैं बादाम से आधी 50 ग्राम ये खांड है, और इसमें मिला दिया 25 ग्राम काली मिर्ची। जितना बादाम उससे आधी खांड उससे आधी काली मिर्च, और इसको मिला करके और इसको पाउडर कर लेते हैं। मात्र 1 चम्मच आप खाइए और इससे पुराने नजले को आप विदाई दे सकते हैं।